मुंबई चल रहा है भाई, प्लान कर लिया है, चलते हैं मुंबई। प्लान बना लिया वाले मुंबई जाने को। करुण भाई ने फिर तो बहुत भाई चलाओ मुंबई जाएंगे भाई। और मैं बिहारी से मुंबई जाएंगे। मुंबई कोई बात ना, मुंबई हुआ तरुण भाई? कुछ नहीं हुआ यार, मुंबई जाना कैंसिल हो गया। क्या बात है? कुछ नहीं यार, पिताजी ने लट्ठे तोड़ दिया कल। मैं मुंबई जाने की कह रहा था, 3:30 हमसे क्यों झूठ बोला? बहुत बहुत बेइज्जती कराई आज। सारे मुंबई घुमाने क्या बात है भाई चेतन? अरे कहाँ अभिषेक, मैंने गोवा जाने का प्लान कर लिया है। फॉर्च्यूनर लेके आ रहा हूँ। फॉर्च्यूनर लेके आ रहा हूँ। फॉर्च्यूनर लेके आ रहा हूँ लौंडा। फिर तो चेतन भाई आ रहे हैं। घूमो करो, गोवा जाने को प्लान कर लियो, तुम ले जाओ। हाँ मैं फॉर्च्यूनर लेके आ रहा हूँ। काली रेंज विचों रहना बैली तारदा, सोनू चेहरा दिसदा नी साडा सज्जणा। वो तो स्कूटी दिखना है तो फॉर्च्यूनर लेके आ रहा है। फॉर्च्यूनर है कि दिखना ही तो है। अरे भाई ये तो स्कूटी है। अरे कोई फॉर्च्यूनर लेके आ रहा हूँ। अरे क्या है और यार तेरा पेट्रोल खत्म है गई। पेट्रोल पेट्रोल 10 रुपए मिले घर दे तो सारे 10 रुपए को रांगनी सुनने आया हो बगल में। में कितनी गर्मी है करे? बहुत हो गए। पकड़ इन्हें। या कबाड़ा लेके चलो जाओ, खचाड़ा चलो बाजार में। कितना दरंगी से एक्सीडेंट हुआ है? अरे भैया ने अगर धीरे से ना चल सके हैं? कोई बात नहीं, ऐसे छोटे छोटे शहरों में बड़ी बड़ी बातें होती हैं। ये देखिए यहाँ से एक्सीडेंट हुआ। अरे भैया इसको कोई पानी पिलाने वाला भी नहीं है। पानी नहीं हुई है थोड़ा सा। अरे सेल्फी ले जा रही है आज हमारे आदमी के संग। पानी नहीं भाई साहब, पानी दो भाई साहब, पानी। कौन सी है भैया के पानी की बोतल? बिस्लरी है ये। यहाँ में तो ज्यादा तो स्वाद है, पकड़ियो ना। हाँ भैया इसको कोई, ये देखिए दरंदगी की दुनिया, इसको कोई पानी देने वाला भी नहीं है। बंद कर। अरे 1 2 सेल्फी इसके साथ सेल्फी ले जा रही है। अरे भाई ऐसे सेल्फी ले जाकर देख। ये आपके साथ गद्दू हराम और अद्दू हराम की समाप्त होती है। जगह तेरी टाइम तेरा, डांग मेरी वैन तेरा। हो रही खड़ा बासी उथे जट कद्दू आन के जगह। अब इतनी महंगी है। रुक चेतन रुक, दोबारा आएंगे दोबारा। पलंगोटे आड़ा सू भांग रगड़ के पिया करता हूँ पूरा।
सवारी मुझको गले लगा के बैठा दिया फलक पे मुझे खाक से उठा के। देखियो यार सब VIP बॉयज खुल जा, सब्सक्राइब कर रखो कि ना कर रखो? जाना तो कुछ भी ना कर रखो।